तो आज खेलने जा रहे हो roblox। तो आगे खेलने जा रहे हैं एक गेम। तो ये गेम में सब लोग गेम खेलते हैं। तो हम खेलने जा रहे हैं डिजास्टर। डिजास्टर आते हुए बहुत हो सकता है। तो बिल्कुल मुझे टॉप 10 गेम सर्वाइवल क्या इसमें मेरा नाम भी जरूर आएगा इस गेम के एंड तक देखना। सुंदर है भाई, क्या तबाही है, कितना सुंदर नहीं यार, एकदम गरीब हो तो अभी मैं आने वाला है अगला। ये कौन होगा? ये भाई नेक्स्ट में सेफ सेकंड। अरे सेफ तो फर्स्ट होती है, सेकंड क्या फर्स्ट होती है? क्या रे भाई, घंटा काटक वाला तो सीन नहीं है ना। इधर जैसे कि चेतावनी आई है, कोई जैसा होने वाला है, सूखा होने वाला है, पता तो चलो हमारे सर्वासी लिस्ट का है, हम कहाँ पे? फॉर्म में यहाँ आया, फॉर्म में बैच फॉर्म माय वन स्टिक स्लूकर क्लोज कॉल अवार्ड भाई जीत गए। ये कौन है भाई? ये इधर आके वाले ये कौन है? कुत्ता है कि हल्क है? पता नहीं, कुत्ता था हल्क था क्या था भाई? ये तो कुत्ता है कि हल्क है? हैप्पी होम भाई, हैप्पी होम आएगा, हैप्पी होम, स्वीट होम, स्वीट होम, स्वीट होम सुना है, हैप्पी होम कब है? यार कहाँ है? ऊपर रास्ता नहीं, अरे कहाँ कूद रहे हो? ठीक है तुम मर जाओगे उधर ही भाई, इतना कम हार्ट भाई, हम नहीं कर पाएंगे बस सर्वाइव, इतना कम हार्ड है। फायर कीप डिस्टेंस फ्रॉम द फायर, मैं दिखाते हाँ
रख रहा हूँ कि आप ही आ गए। लग गई भाई घर में आग। अब क्या हो गया भाई? नीचे भी था मैं भाई। गया भाई, मकान गया। हम जाते हैं भाई साहब। अब भाई एक गाड़ी अपने को लगी ना भाई। अपने की उसके साथ खत्म है भाई। हाथ देख और तुम भाई। पर भाई शीशा गिर गया मकान ही पूरा पूरा घर तो शीशा खेल दे। नहीं डाल पे हूँ मेरा। तुम सब लोग ज़्यादा देखो देखो क्या हो गया इसको। देखो मेरा मन मुझे ज़्यादा है रे। देखो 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 ये सबसे ज़्यादा मेरा। देखो देखो अरे सबसे ज़्यादा मेरा तो बात ही नहीं भाई। कैसा है ऊपर खापड़ बन गया। अबे सर्वाइवर्स मैं कहाँ पे हूँ? मैं कहाँ पे हूँ? मैं कहाँ पे हूँ? मैं कहाँ पे हूँ भाई? मैं कहाँ पे हूँ? मैं फॉल में यहाँ से आए कि नहीं? पैटर्न्स आ गए नहीं है मैं पहले मर जाता हूँ भाई। पहले फिर मर जाता हूँ भाई। अपना हार्ट फुल है कम से कम। मार के अब वापस आ जाऊँगा। सन्नी राइट फिर अब अपना हार्ट फुल है। ये कितना मुश्किल चैलेंज है। मेरे को बैठना है तो उठ जा भाई। कौन है उसके क्लियर ऑफ इट्स पाथ भाई? कौन है उसके क्लियर ऑफ इट्स पाथ? मैं मर जा रहा हूँ तो भैया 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 तो भैया मैंने कुछ किया भाई। अभी से जाएगा भाई। हम तो गए भाई। भागो मैं तो गया तो हमारे तरफ को आया। मैं तो कह रहा है ना एक एक्सपीरियंस नहीं है भाई। भाई मर गया मैं तो गया मैं तो गया। भाई बचाओ भाई बचाओ। फॉर्म में कहाँ पे? फॉर्म में भाई दूसरे नंबर पे हुआ वो इसमें नाम आना चाहिए। कोई नहीं आया। क्यों नहीं आया तू? तू क्यों नहीं आया भाई? क्यों नहीं आया था? हाँ भाई मुझे दे दो नेक्स्ट मैप की स्कूल। पर आज की वीडियो में इतना ही करते हैं क्योंकि अगली वीडियो में अपना नाम आएगी वहाँ पे भाई। तो आज की वीडियो में इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय बाय भाई। ये हंस रहा है हाँ वीडियो खत्म हो गई तो हंस रहा है। तो फ्रेंड्स तो अगली वीडियो में सबसे तो आज की वीडियो में इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय।